अपने प्यारे अभिनेता गोविंदा के पैर के अंदर बंदूक की गोली लगी है और ये गोली उनको अपने खुद के हाथ से लगी है, लेकिन गलती से। और अगर ये गोली उनको और कहीं पर सेंसिटिव जगह पर लगती तो फिर उनकी मौत वहां पर पक्की थी। लेकिन सच में गुरु की कृपा थी, जैसे कि उन्होंने कहा अभी वो एकदम सुरक्षित खतरे से बाहर है। उन्होंने ऐसी खुद बात सबके सामने आकर की। लेकिन ये गोली उन्हें इसलिए लगी क्योंकि वो सुबह 6 बजे की फ्लाइट पकड़ने के लिए सुबह 4:30 बजे तैयार होके एकदम निकल रहे थे। तब वो अपनी बंदूक को एक बक्से के अंदर रख रहे थे, तब वो गलती से मिस फायर हुई और एक गोली लगी।